अक्सर लोग पूछते हैं, क्या आपने कभी मोहब्बत की है? मुस्कुरा कर मैं कह देती हूँ, जी हमने तो शादी की है। I'm a gynecologist by profession, with a lifelong love story with poetry. विकराल शिवलिंग के ललाट से काली स्याह रात के माथे पर चंदन तिलक सा, पतझड़ का पीला चांद अक्सर भूले बिसरे यादों जैसी काली घटाओं से झांकता है। आईने सी झिलमिलाती झील में अपना अक्स निहारता है। जा बैठता है पीपल की डाल पर, वहाँ ठंडी बयार के गीत सुनता है और उसे याद आती है बसंत ऋतु, फूलों की क्यारियाँ और तितलियाँ। आज पलाश निर्वस्त्र खड़ा है और सड़कों पर उदास सूखे पत्तों का अंबार पड़ा है। झुलसा सा है आकाश और हवा में घुली है महक परिवर्तन की। खेतों में फसलों का सोना लहलहाया है। चांद के मुखड़े पर सूरज सा सुनहरा रंग उभर आया है। बारिश की भीनी खुशबू में स्मृतियां घुलकर महक उठी। पतझड़ चांद के चेहरे पर झुर्रियां खींचकर प्रौढ़ावस्था लाता है। भोर को संतरी और शाम को कुछ गमगीन, कुछ नशीला बनाता है। हर वर्ष जब सावन से भीगी धरा पर पतझड़ आता है, हमें जीवन की क्षणिकता का एहसास दिला जाता है। चलिए, अभी जीवन की क्षणिकता नहीं समझ में आएगी, उम्र नहीं है समझने के लिए। एनीवेज, मैं जहाँ भी जाती हूँ लोग पूछते हैं, मैम आप यू डोंट राइट अबाउट लव, आप मोहब्बत पे नहीं लिखते। तो मोहब्बत पे तो खैर मैं नहीं लिखती, ये सच है, लेकिन मैंने कुछ लिखा था तो वही सुनाती हूँ। अक्सर लोग पूछते हैं, क्या आपने कभी मोहब्बत की है? मुस्कुरा कर मैं कह देती हूँ, जी हमने तो शादी की है। एक अनजान के साथ जीवन की डोर बांधकर जिंदगी की एक नादानी की है, हमने तो शादी की है। जायज रिश्ते की नाजायज मांगों में, जायज रिश्ते की नाजायज मांगों में खुद डूब कर जिंदगानी जी है, जी हमने तो शादी की। हाँ, इश्क तो हुआ पर सिंदूरी सा, प्यार था लेकिन मजबूरी सा। मोहब्बत ने अक्सर जिम्मेदारी से चुरा कर कुछ लम्हे जी लिए, आश्क हंस कर पी लिए। परवाज इस मोहब्बत की बेपनाह नहीं थी, ये शादी थी साहब, ख्वाबगाह नहीं थी। हम सफ़र की फहरिस्त में आखिरी रहना सीखा है। व्रतों और तपों से मैंने उसे सींचा है। हमने इस रिश्ते में मर कर जीना सीखा है। फिर भी लगता है इससे हर रिश्ता फीका है। आज मैं कविता से मिली। मेरे स्कूल या कॉलेज की कोई अंतरंग सहेली नहीं, पर उससे खास मेरी कोई सखी ही नहीं। वह जो मुझे मुझसे बेहतर जानती है, आईने सा मेरा अक्स पहचानती है, जिसे मेरे सारे राज पता है, जो मानो मेरी स्मृति लता है। रात को जब चांद बादलों की चादर ढाप कर सो गया और उनिंदे से सितारे आपस में अंताक्षरी खेलकर रात काटने लगे, मेरे बरामदे में मैं उससे मिली। चांदनी से गढ़ी वो, लबों पर रात रानी की मधुर मुस्कान लिए बोली, मैं तुम्हारी कविता। और मैं स्तब्ध रह गई अपनी कल्पना को सजीव देखकर। उसकी हंसी जैसे जल तरंग, शब्द जैसे बारिश की भीनी फुहार। हमने खूब सारी बातें की, मुस्कान और आंसू बांटे। कॉफी की चुस्कियों में रात कहीं घुल गई। भोर का तारा चमका तो उसने विदा ली। सूरज की पहली किरण में चांद की तरह वो खो गई। फिर मेरी कविता मेरी भावनाओं की हो गई।
ये कुछ हल्का सा लिखा था, कुछ नाराज़गी भरा है, फिर भी सुनाती। मैंने कब कहा कि मेरे लिए चांद तोड़ लाओ, पर साथ बैठकर उस चांद को निहारो तो सही। मैंने कब कहा कि मेरी हर बात तुम मानो, पर जो कहती हूँ वो इत्मीनान से सुनो तो सही। मैंने कब कहा कि तुम नाराज न होना, पर मनाने पर हंसकर मानो तो सही। मैंने कब कहा कि हर पल मेरे साथ रहो, पर कभी प्यार से अपने पास बुलाओ तो सही। मैंने कभी नहीं चाहा कि मेरे लिए ताजमहल तुम बनाओ, पर साथ मिलकर ये घरौंदा सजाओ तो सही। अब जैसे कि मैंने आप लोगों को शुरू में बोला था कि मैं एक इंग्लिश पोइट्री पढ़ूंगी, मेरी एक कविता है ऑटम ब्लूज। Autumn is about rejuvenation and molting. Trees shed old cantankerous rustles to sprout chartreuse innocence in spring. Their jaundiced leafage flutter like old poignant stories of lost love in a breeze scented in cinnamon sighs of humus lawn soil. Sun is tarnished, gold guinea, murmuring lukewarm, almost stale news that no one wants to hear. Moon a cup of turmeric latte, whispering antiseptic thoughts to sniffling clouds. I sit on my rocking chair, arthritic and creaky with middle age, and indulge in soirees of nostalgia, munching on sepia anecdotes like roasted foxnuts, spiced in salt and pepper, reliving cherished, dog-eared moments within grey matter labyrinths as a bittersweet smile, flavored in dark chocolate, etches a laughter line on my wizened face. I'll take your leave. Thank you.